उत्तर प्रदेशचे लोकप्रिय आणि कर्मवीर धडाडीचे नेते आणि मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथजी मंचगावर रासीन आमदार विजयभाऊ रांगडाले नरेंद्रजी भोंडेकर परिणयजी फुके आणि ज्यांच्या प्रचारार्थ आपण सगळे इथे जमलेले आहो या भागाचे लोकप्रिय खासदार सुनील भाऊ मेंढे सन्माननीय मंच आणि उपस्थित समोर बसलेले सर्व माझे बंधू भगिनी तरुण मित्रांनो आणि पत्रकार मित्र सर्वप्रथम मी योगी आदित्यनाथ जी प्रथमच आपल्या या भंडारा जिल्ह्यामध्ये आले मी त्यांचा मनपूर्वक स्वागत करतो अभिनंदन करतो आणि पुढच्या भाषण मी हिंदीमध्ये करणार कारण आलेले पाहुण्याला समजलं तरी पाहिजे की आपण काय बोलतोय बरोबर आहे की नाही योगीजी अब हम हिंदी मे बोलेंगे और आपको भंडारा जिले का हमारे गोंदिया जिले का वैशिष्ट बताता हूं कि यहां सब हिंदी बोलते हैं और सब हिंदी समझते हैं क्योंकि हम बॉर्डर है ना मध्य प्रदेश के साथ तो आदरणीय योगी जी आपने आज पहली बार भंडारा हमारे जिले में आने का जो यहां पर कार्यक्रम बनाया बहुत लोग हर्षो हर्षो हर्षोल्लाहित है क्योंकि आपको रोज टीवी में देखते हैं सुनते हैं लेकिन हमारे लोगों को भी लगता था कि हमारे यहां कब योगी जी आएंगे और हमको उद्बोधन करेंगे आपको मैं बताना चाहता हूं मैं अभी जिस मार्ग से आ रहा था सैकड़ों सैकड़ों गाड़ियां अभी मैंने देखी अभी यहां तक पहुंची भी नहीं है चारों ओर से अभी तो जो यहां दिख रहे हैं इससे कहीं अधिक लोग अभी सड़कों पर अभी यहाँ पर सभा में पहुंचने के लिए आ रहे हैं योगी जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं दूसरी बार भी विक्रमी उनकी विजय हुई और उत्तर प्रदेश से आज सबसे ज्यादा सांसद न केवल है लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए और एनडीए के लिए सांसद जब चुनकर जाते हैं तो उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा हिस्सा होता है और योगी जी की जो ख्याति है वहां ऐसा प्रशासन उनकी पकड़ है ऐसा वहां का लॉ एंड ऑर्डर कानून की व्यवस्था को उन्होंने सुधारने का काम किया है ऐसा उद्योगीकरण किया है ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर का काम किया है कि अब एक जमाने में जो उत्तर प्रदेश की सोच थी कि बहुत पिछड़ा हुआ राज्य है आज उत्तर प्रदेश इस देश के अग्रणी राज्यों में से सबसे अव्वल है और हम लोगों को महाराष्ट्र के लोगों को भी थोड़ा सोचना पड़ेगा योगी जी कि आप कहीं हमारे से आगे ना निकल जाए तो उस वजह से हमको भी हमारी गति बढ़ाना पड़ेगा और बिल्कुल उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र दोनों भाई जिस तेजी के साथ बढ़ेंगे तो मोदी जी का विकसित भारत का सपना भी साकार और जल्दी से होगा यह भी हम लोगों के लिए जरूरी है मोदी जी ने हमें घर बना कर दिए मोदी जी ने शौचालय बनाए और हर घर में अब नल आ रहा है मोदी जी ने जन धन के खाते खोले तब हमको लगता था कि जन धन के खाते से क्या होगा पैसा तो है नहीं लेकिन आज वही जन धन के खाते खुलने की वजह से आज हजारों हजारों रुपये आज हमारे चाहे किसान हो महिला हो युवा बेरोजगार हो सभी वर्गों के लोगों के लिए आज उसमें इन खातों में पैसे आने लगे हैं मैं आप लोगों से ये कहना चाहता हूं कि कल तक हमारे लिए सबके लिए ऐसा एक आश्चर्य होता था कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी प्रफुल्ल पटेल और आज भारतीय जनता पार्टी एक ही मंच पर कैसे आए योगी जी इक्यानवे में जब मैं पहली बार लोकसभा में गया और कई बार गया और अट्ठानवे में आप और हम साथ में लोकसभा में थे तब हम यहां से हमेशा चुनकर जाते और बीजेपी के साथ ही संघर्ष होता था लेकिन लोगों को आज ऐसा लगता है कि ये दोनों साथ कैसे ये दोनों साथ इसलिए आए हैं कि हमको मोदी जी के विकसित भारत का सपना पूरा करना है और तेजी से हमारे देश को विश्व गुरु बनाना है विश्व में हमारे देश को तीसरी सबसे बड़ी व्यवस्था अगले कुछ वर्षों में बनाना है आज आप लोगों से मैं कहना चाहूंगा कि राम मंदिर का सपना भी लोगों का पूरा हुआ देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा मोदी जी का योगी जी का तो बहुत बड़ा योगदान है ही लेकिन देखिए मैं इसलिए बताना चाहता हूं कि ये देश में सभी ने संविधान की शपथ ली है और उस संविधान की शपथ के आधार पर मोदी जी हो या योगी जी हमेशा काम करते आए हैं मैं योगी जी ये बात इसलिए यहां उल्लेख कर रहा हूं कि कुछ गलत फहमियां निर्माण की जाती है कि संविधान बदला जाएगा आगे आने वाले दिनों में हमारे लोगों को समान अधिकार नहीं रहेगा हमारे कुछ पिछड़े हुए वर्ग के साथियों को नीचा दिखाने का काम किया जाएगा ये कत ही गलत है ये प्रचार अपप्रचार है वो उन्हीं लोगों के माध्यम से होता है कि जो लोगों को मालूम है कि जमीन धरती जमीन पैरों के नीचे से सरक रही है हम दोबारा जीत कर नहीं आएंगे तीसरी बार भी मोदी बनेंगे और चार सौ पार करेंगे ये उन्हीं लोगों का अपप्रचार है और मैं इसीलिए यह कहना चाहता हूं मैं ये बात को फिर से क्यों दोहरा रहा हूं क्योंकि राम मंदिर बना लेकिन मोदी जी या योगी जी ने जल्दबाजी नहीं की सत्ता आई मतलब हमने बनाना ऐसा नहीं है उन्होंने कानून न्यायपालिका का फैसला आने तक उन्होंने राह देखी न्यायपालिका ने सर्वोच्च न्यायपालिका ने जब कहा कि यहां पर राम मंदिर बनना चाहिए तभी वहां पर मोदी जी ने और योगी जी ने वहां राम मंदिर के निर्माण का काम किया और आज हमारे मुस्लिम भाइयों बहनों को भी मैं कहना चाहूंगा कि दस वर्ष हमारे देश में मोदी जी की सरकार है आज उत्तर प्रदेश जैसा इतना बड़ा राज्य है सबसे बड़ा वहां पर इतने बड़े पैमाने पर अल्पसंख्यक रहते हैं आज भाईचारा अमन चैन और किसी के ऊपर अन्याय नहीं हो रहा है ये आज हमारे देश का ये वैशिष्ट है हम शाहू फुले अंबेडकर के विचारधारा वाले महाराष्ट्र और इस राष्ट्र का निर्माण करेंगे और यही आज हमारे जमाने के लिए आज काल के ये जरूरत है इसीलिए मैं आप लोगों से कहूंगा भाइयों बहनों समय का कुछ अभाव है लेकिन ये जरूर कहूंगा कि आगे आने वाला चुनाव सुनील मेढे का चुनाव तो जरूर है ही लेकिन इसके साथ साथ आप सभी लोगों को मैं पूछना चाहूंगा कि हम मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं कि नहीं जब बनाना चाहते हैं तो सुनील मेंडे जाएंगे तभी तो मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे ना आपको सामने जो लोग खड़े हैं उनका भी आपको चेहरा मालूम है टिकटा कोई खड़ा करने के लिए उनके पास आदमी नहीं व्यवहार करके किसी को टिकट दे दी गई क्योंकि मालूम है कि 100 प्रतिशत सुनील मेढे चुनकर जाने वाले और सुनील भाऊ तो तुम्हें चिंता करूच नाम खाली शकलो आता आकलोता तुमसे सोबत आलो मग का है चिंता तुम्हारा आप प्रफुल्ल पटेल आपके साथ है योगी जी मैं कह रहा हूं तो आप चिंता की क्या बात है इसीलिए योगी जी का वक्त आप मैं ज्यादा नहीं लेना चाहता हूं इसलिए उनके लिए मैं अपनी भाषण को यहीं विराम देते हुए यही गुजारिश करूंगा आपको सभी को कहना चाहूंगा कि विकास के नाम पर हमारे भंडारा गोंदिया जिले का सर्वांगीण विकास कल उद्योग आने चाहिए हमारे युवाओं को रोजगार मिलना चाहिए आपका शतक आज बीस हजार मिला ला हो जस्ट बोनस की रकम मिला ली पाइजे त्यांना जास्त फायदा यायला पाहिजे आमच्या शेतकऱ्यांना सुजलाम सुफलाम करण्यासाठी आपल्याला इथून भारतीय जनता पार्टी महायुतीचे आमचे उमेदवार सुनील मेंढेला आणि काय किंतू परंतु आम्हाला नको आहे मी तुम्हाला सांगतो की हे येणारच आहे पण यामध्ये भंडारा आणि भंडारा तालुका शहराच्या सर्वात जास्त योगदान असला पाहिजे आज तुमच्या सुपुत्र देशाच्या संसदवर दुसऱ्यांदा जाणार आहे हे तुम्हाला अभिमान असलं पाहिजे एवढाच बोलतो थांबतो जय हिंद